दोस्तों, गांव के मौलवी तालाब के किनारे घूमने आते हैं। तब यह देखते हैं कि गांव के कुछ शरारती लड़के इस तालाब में नहा रहे होते हैं। तब मौलवी कहता, इस नहर में पहले ही कई लोग डूबकर मर गए, कहीं ऐसा ना हो इन लोगों को भी कुछ हो जाए, इन्हें यहाँ से निकलते हैं। तब यह कहता, यह हमारी बात नहीं मानेंगे, यह गांव के सबसे शैतान लड़के हैं। तब यह कहता, अच्छा ऐसी बात है तो तू जा अपना पुराना तरीका आजमा। अभी लड़का तालाब के पार पर जाकर कछुआ में बदल जाता है और तालाब के अंदर चला जाता है। तब यह लड़का कहता, भाई मुझे ऐसा लग रहा है जैसे इस तालाब के अंदर कुछ है। तब इसकी बात को कोई नहीं मानता, लेकिन अब जो इन सब के साथ हुआ उसे देखने से पहले आप भी माता रानी के भक्त हैं तो वीडियो को प्यारा सा लाइक जरूर कर देना। तब गैंग के सरदार के पैर में कछुआ काट लेता है, जिससे सारे लोग यहाँ से भाग जाते